सभी किसान मित्रों को नमस्कार। किसान मित्रों, देखिए मेरे पास ये बच्चे 13 मार्च के बच्चे हैं। 13 मार्च 2024। ये बच्चे 13 अप्रैल 2024 को मैंने बीनिंग किया था। उस टाइम बीनिंग किए थे तो ये बच्चे 8 केजी 9 केजी के थे और आज 30 अप्रैल है। ये बच्चे 16-17 केजी 18 केजी में है। इनका ग्रोथ देखिए, बहुत अच्छे बच्चे हैं। देख सकते हैं। देखिए मेरे यहाँ मादा है। ये सेकेंड टाइमर मादा है। जून में बच्चा देगी, 6 जून से। ये देखिए, ये थर्ड टाइम की मादा है। इसका वज़न नियर अबाउट 240 केजी होगा। ये देखिए फर्स्ट टाइम की मादा। ये सब अभी चारा खा रहे हैं। सब अभी साफ़ किए हैं सब कुछ चारा खाकर। देखिए ये बच्चे 1 जनवरी के बच्चे हैं। आज इन लोगों को 4 महीना पूरा हुआ जन्म से। ये बच्चे नियर अबाउट 63 केजी 60 केजी 62 केजी हैं जन्म से 4 महीना में। देखिए आप लोग से निवेदन है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और आगे आप लोगों को अच्छे अच्छे वीडियो देखने को मिलेगा। कुछ जानकारियाँ भी मिलेगी। कुछ दिन की बात है और थोड़ा सा मैं बिजी हूँ, इसलिए जानकारियाँ आपको मिलेगी मेरे चैनल पे। कैसे फीडिंग करते हैं, कैसे रख रखाव, साफ़ सफाई, कौन सा मेडिसिन कब देना है, सब जानकारी दिया जाएगा। देखिए बच्चे वाटर निप्पल से पानी पी रहे हैं। वाटर निप्पल लगाने से ही फ़ायदा है, पानी वेस्ट नहीं होता है और जानवरों को जब ज़रूरत पड़े पानी की वो पी सकता है। देखिए वाटर निप्पल लगा हुआ है, एक 22 इंच पे, एक 10 इंच पे। 22 इंच पे बड़ी मादा पीती है या बड़े जानवर, और 10 इंच पे जो है वो बच्चे पीते हैं। तो आप लोग का धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।